नमस्कार दोस्तों, आज हम शटर रिपेयर करेंगे। इसका प्रॉब्लम है, ये साउंड बिल्कुल नहीं दे रहा, बिल्कुल ख़राब आवाज़ दे रहा है। देखते हैं, पहले हम इसे चेक करेंगे कि फिल्टर फटा तो नहीं। ओके दोस्तों, खोल के देखते हैं इसके। ये फिल्टर भी फूला हुआ है। ये फूल चुका है, देखिए। इसको हम चेंज करेंगे। इसकी जगह 1000 जो है 25 वोल्ट कनेक्शन लगाएंगे। दोस्तों, फिल्टर लगाते समय इतना ध्यान जरूर रखना कि फिल्टर सीधा लगाया जाए, नहीं तो इस तरफ में इसका ग्राउंड है, इस तरफ हम ये निशान बना हुआ ना, ये ग्राउंड की तरफ लगाएंगे इसको। ये आहूजा सेट की तरह ही बना हुआ होता है, बिल्कुल सेम। और एक चीज़ हमें और चेक करनी है, इसकी प्रीसेट की वोल्टेज नापेंगे। इसकी ब्लैक वायर को हम इसकी बॉडी से टच कर देंगे, उसमें लाइन देंगे। धारा वोल्ट आ रहा है, जो कि ठीक ही है। ये देखिए, यहाँ पे हमें कम से कम 16 वोल्ट चाहिए। ठीक है, इसको हम चेंज करेंगे। जो सबसे ज़्यादा ख़राब आवाज़ आने में सबसे बड़ा रीज़न इसी का होता है, ये वोल्टेज ड्रॉप कर देता है। तो ये हमारा इसमें 100 ओम का लगा हुआ है, हम इसमें नया लगाएंगे।
ये देखिए दोस्तों, हमने इसका स्पीड चेंज कर दिया है। अब इधर में हमको 17 वोल्ट के आसपास मिल रहा है और इधर में 13 वोल्ट, जो कि बिल्कुल सही है। हमारा फिल्टर भी हीट नहीं हो रहा। दोस्तों, बोर्ड कभी भी इसे हमको किसी को भी चेक करना है, उसमें कोई फॉल्ट है तो सीरीज बोर्ड पे ही लगाएं। और पैरों में चप्पल जूता पहन के इसको हाथ लगाएं, कई बार शॉर्ट हो लग सकता है आपको। तो अभी हम इसको चेक करेंगे कि साउंड आया कि नहीं। हेलो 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 हेलो। हमारा साउंड बिल्कुल क्लियर हो चुका है। ठीक है दोस्तों, और बाय द वे आपकी इससे भी बात ना बने तो इसके अंदर में इसके ट्रांजिस्टर लगा होता है 18-15, जो कि यहाँ नीचे लगा हुआ है। आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, एक यहाँ भी लगा हुआ है, लेकिन ये एक शॉर्ट हो जाता है तो भी बिल्कुल ऑडियो नहीं आएगा आपका। ठीक है दोस्तों, तो जहाँ पर प्रिंट टूटा हुआ अहूजा में तो इस सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस प्रीसेट से ही आता है। तो जो प्रीसेट लगाया हमने, इसी से वोल्टेज ये ड्रॉप कर देता है। इसको प्यार से लगाना चाहिए। थोड़ा सा भी ये दब गया तो ये ख़राब हो जाता है, लेकिन ये जल्दी नहीं ख़राब होता। जो हमने निकाला है, इसको हम ज़्यादा ज़ोर से घुमाएंगे या थोड़ा इसको दबा दिए तो भी ये काम करना बंद कर देता है। तो लगाना यही चाहिए, लेकिन मेरे पास ये पड़ा है तो मैंने यही लगा दिया। और जैसे कि 100 ओम का लगाया तो 100 ओम का ही लगाना है। तो वोल्टेज को सही अब करना, 17 वोल्ट इधर चाहिए। आहूजा में हमें 17 वोल्ट इधर चाहिए, इधर में हमें 16 वोल्ट चाहिए। तो 250 वाट एम्प की बात है ये। तो इसके हमें जहाँ 17 वोल्ट हैं तो इधर में 12 वोल्ट है। और सीरीज बोर्ड पे लगाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका अगर वोल्टेज बढ़ भी गया ना तो लैंप थोड़ा रोशनी देने लग जाएगा। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना और सीरीज लैंप पे ही इसको एम्प को चेक करना। ठीक है दोस्तों, अगर और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट में बताएं, तो हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अभी हमारा एम्प बिल्कुल क्लियर है। तो अभी हम इसको बाद में फिट करेंगे। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।